की वीडियो में हम लोग जानेंगे खांसी क्या है, किस प्रकार से इसका ट्रीटमेंट करेंगे, क्या लक्षण होते हैं और किस कारण से यह होता है खांसी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसके मुख्यतः केसेस होते हैं गिल्टियों में सूजन, खराब गला, सर्दी जुकाम, स्वरयंत्र प्रदाह, काली खांसी या कुकर खांसी, एलर्जी या अस्थमा दमा और क्षय रोग के कारण भी इसमें कुछ दिखाई देते हैं खांसी के लक्षण। ठीक है, आगे देखते हैं अगर हम तो खांसी के प्रकार। खांसी कितने प्रकार की होती है। तो दोस्तों, साधारणतः खांसी 3 प्रकार की होती है। कौन कौन सी? सूखी खांसी, बलगम खांसी और काली खांसी, या जिसको हम कुकर खांसी बोलते हैं। ठीक, अब हमें इसमें कुछ भी ऐसी जैसे ड्राई कफ है, ड्राई कफ में क्या करना चाहिए? गर्म वस्तुओं का काफी अधिक यूज तथा असावधानी के कारण लंग्स में कफ उत्पन्न होकर सूख जाता है। इस वजह से हमारा जो खांसी है वो आता है। मोस्टली ये कुकर खांसी है। दोस्तों, कुकर खांसी किस प्रकार से होती है? कुकर खांसी एक इन्फेक्शन कहलाता है जिसमें खांसते वक्त कफ आता है और सांस लेते वक्त वूप या साए की आवाज उत्पन्न होती है। वूप ऐसा सुनाई देता है। अब दोस्तों, इसकी सावधानियां बताएं। सावधानियां क्या है? कफ के वास्तविक कारणों का पता लगाकर ही ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। कोई भी डॉक्टर या प्राइमरी हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर भी है जो भी है। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। पेशेंट को बेस्ट रेड करना चाहिए। पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहल नहीं करनी चाहिए और साधारणतः पेशेंट को लेटते समय खांसी आती है ज़्यादातर। ठीक, अब इसके ट्रीटमेंट की अगर बात की जाए तो ड्राई कफ है, जैसे अगर ड्राई कफ होता है तो उसमें हमें सिरप देना चाहिए। कौन सा? एस्कोरिल डी, जिसमें कौन कौन सा होता है? डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन होता है, हाइड्रोब्रोमाइड और फेनिलपेराइन और हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम देना होता है। अथवा में अगर ये नहीं दे तो एक और सिरप आता है जिसका नाम है ग्रिलिनेंटस, जिसमें होता है ग्राफिशियन, डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन, हाइड्रोब्रोमाइड और अमोनियम क्लोराइड एंड क्लोरोमेफ्राइन। ठीक, इसके अलावा हम इसमें और भी दवाइयाँ दे सकते हैं, जैसे सिरप हो गया। ठीक, ये तो हो गया सिरप ड्राई कफ के लिए, सूखी खांसी के लिए। अगर जैसे मोस्ट बेसा कफ हो तो हम कौन सा देंगे दवाई? उसमें जो ऐसा सिरप देंगे जिसमें हो टर्बुलानिन सल्फेट एंड ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड। अगर वूपिंग या कुकर खांसी है तो कुकर खांसी में हम कौन सी देंगे? कोडियम फॉस्फेट एंड क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट वाला हम सिरप देंगे। ठीक, और इसके साथ एंटीबायोटिक भी देना जरूरी रहता है। तो एंटीबायोटिक हम क्या देंगे? एमोक्सिसिलिन ट्राइहाइड्रेट कैप्सूल सुबह शाम। ठीक, 1 गोली देंगे और इसी के साथ में हम लेवोफ्लॉक्सासिन दे देंगे। अथवा में अगर एमोक्सिसिलिन देंगे तो फिर लेवोफ्लॉक्सासिन नहीं देंगे। अगर लेवोफ्लॉक्सासिन देंगे तो एमोक्सिसिलिन नहीं देंगे। ठीक, 1 गोली सुबह शाम 5 दिन तक लेनी है। और कॉमन कोल्ड जैसे सर्दी जुकाम, इसके साथ साथ बुखार भी हो तो इसमें हम कोल्ड वाली टैबलेट ले लेते हैं, जिसमें हमारा पैरासीटामोल 500 mg होता है और फेनिलेप्राइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनिरामाइन 2 mg होता है। जी हम 1 गोली सुबह शाम, अगर ज़्यादा भी कोल्ड है तो हम सुबह दोपहर शाम 3 टाइम भी ले सकते हैं। इसके साथ में अगर इससे आराम नहीं होता है, कंट्रोल नहीं होता है, तो हम इंजेक्शन का यूज करते हैं मोनोसेफ 1 ग्राम, जिसमें कंटेंट रहता है, ड्रग्स रहता है मुख्यतः सेफ्ट्रियाक्साइन श्राव मार्ग से, अर्थात जो वो कहलाता है ना बेमिस
नस वेन्स के माध्यम से हम धीरे धीरे यह मोनोसेफ इंजेक्शन दिया जाता है। सुबह शाम दोनों टाइम दे सकते हैं दोस्तों। अगर इन सब उपचारों से हमारी खांसी में आराम नहीं मिलता है तो हमें क्या करना चाहिए, निम्न इन्वेस्टिगेशन करवाना चाहिए, जैसे WBC, ESR और HIV टेस्ट होता है, एक्सरे भी करवाना चाहिए, ब्लड शुगर सब प्रकार की जांच करवानी चाहिए। बस धन्यवाद दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।